कि आपके टेक्नो फ़ोन में साउंड बहुत ही कम आ रहा है, यानी कि आपके फ़ोन से जो स्पीकर है उससे आवाज़ बहुत ही कम आ रहा है, यानी कि ना के बराबर आवाज़ आ रहा है। तो इस तरह की प्रॉब्लम को आज के इस वीडियो में हम फिक्स करने वाले हैं। और आज की इस वीडियो में आपको 2 ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको आपके फ़ोन में करना है और उसके बाद आपके फ़ोन से जो इस तरह की प्रॉब्लम है हमेशा के लिए फिक्स हो जाएँगे। यहाँ पर बहुत सारे फ़ोन में साउंड नहीं आ रहे हैं, बहुत ही कम साउंड आ रहे हैं और यहाँ तक हो चुका है कि कई सारे फ़ोन में जो फ़ोन है उनमें साउंड बिल्कुल ही नहीं आ रहे, यानी कि ना के बराबर साउंड नहीं आ रहे, यानी कि बिल्कुल ही साउंड नहीं है। उनके स्पीकर से थोड़ा भी साउंड नहीं आ रहा है। तो इस तरह की प्रॉब्लम को भी आज के इस वीडियो में हम फिक्स करने वाले हैं। 2 सेटिंग बताऊँगा। दूसरे नंबर का सेटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो सेटिंग करेंगे तो आपके फ़ोन में डेफ़िनेटली आपका जो फ़ोन का प्रॉब्लम है वो यहाँ पर आपको पता लग जाएगा और आप अपने फ़ोन को रिपेयर भी करा सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो यहाँ पर 2 सेटिंग है। पहला सेटिंग आपको करना है अपने फ़ोन की सेटिंग से। जब आपके फ़ोन में बहुत ही कम साउंड आ रही है तो इस कंडीशन में आपको एक सेटिंग करना होगा, जिसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। और जैसे आप यहाँ पर आ जाते हो उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अबाउट डिवाइस या फिर अबाउट फ़ोन का। इस तरह से आपके फ़ोन में इस तरह का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर इस तरह से अबाउट फ़ोन या फिर अबाउट डिवाइस का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आप सर्च बार में सर्च कर लेना, मिल जाएगा। आप यहाँ पर आएँगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा विज़न। विज़न के ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है आपके फ़ोन में और यहाँ पर आपको एक बिल्ड नंबर देखने के लिए मिल जाएगा। आपको क्या करना है, इस बिल्ड नंबर पर 7 बार टैप करके इसे इनेबल कर लेना है। तो गाइस अगर बिल्ड नंबर इस तरह से आपके फ़ोन में शो नहीं कर रहा है तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, यहाँ पर सर्च बार में आना। सॉरी, सेटिंग से मैं बाहर आ चुका हूँ, फिर से मैं वापस से जाता हूँ और यहाँ पर सर्च बार में आप सर्च कर लेना बिल्ड नंबर, BUILD बिल्ड। इस तरह से सर्च करेंगे तो यहाँ पर बिल्ड नंबर आ जाएगा। आप सिंपली यहाँ पर भी आ सकते हो इस तरह से सर्च करके और यहाँ पर आपको 7 टाइम टैप करना है। 7 टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको अपने फ़ोन का जो लॉक है वो यहाँ पर एंटर कर देना और उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा यू आर नाउ इन डेवलपर मोड। इस तरह से जब ऑप्शन आ जाए यहाँ से आपको बैक चले आना है आपके सेटिंग के होम पेज पर। अब गाइस यहाँ से हमारा जो मेन प्रोसेस है वो स्टार्ट होता है। यहाँ से हमें जाना है नीचे की तरफ, यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे नीचे की तरफ तो यहाँ पर आपको अबाउट डिवाइस में ही जाना है और यहाँ पर आपको एक एडिशनल ऑप्शन आ जाएंगे नीचे की तरफ। आप देखेंगे तो यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन का एक ऑप्शन शो कर जाएगा। अगर यहाँ पर नहीं कर रहा तो आप बैक आएंगे तो यहाँ पर एक एडिशनल सेटिंग आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं आपको देख सकते हो यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन का एक ऑप्शन यहाँ पर शो कर जाएगा। अब गाइस ये ऑप्शन अगर आपके फ़ोन में इस तरह से शो नहीं करे डेवलपर ऑप्शन, तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, पहले वाले ऑप्शन को इस तरह से जैसे सर्च किया था यहाँ से आप सर्च कर लेना है डेवलपर ऑप्शन। यहाँ पर जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको डेवलपर ऑप्शन शो कर जाएगा। आप यहाँ से क्लिक करके यहाँ पर आ सकते हो। जब आप डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो कर जाएगा। और अब यहाँ से आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। जो भी सेटिंग मैं आपको बताऊंगा उसे आपको करना है, बाकी किसी की भी चीज़ को यहाँ पर आपको टच नहीं करना है। यहाँ पर बहुत सारे सेटिंग है, इनमें से आपको किसी भी सेटिंग को टच नहीं करना है और जो मैं आपको बताऊंगा उसी को आपको करना है। जैसे आप यहाँ पर आएंगे नीचे की तरफ तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। इस तरह से ऑप्शन आपके सामने शो कर जाएंगे। आपको क्या करना है, सिंपली इसको ऑन कर देना है। जैसे आप इसे इनेबल कर देंगे अपने फ़ोन में, आपका जो प्रॉब्लम है यहाँ पर 100% फिक्स हो जाएगा। स्लो साउंड का जो प्रॉब्लम था यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। तो पहला सेटिंग आपको इस तरह से यहाँ पर कर लेना है डेवलपर ऑप्शन में जाकर। चलिए अब बात कर लेते हैं हम अपने दूसरे सेटिंग का। दूसरे सेटिंग को करने के लिए आपको चलना होगा प्ले स्टोर में। अपने फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर सर्च बार में जाकर सर्च कर लीजिए साउंड बूस्टर। इस तरह से आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको तीसरे नंबर पर एक एप्लीकेशन शो करेगा। इसको आपके फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है। आपको अब यहाँ पर ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसे आपके फ़ोन में ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करेंगे तो इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर की साइड आपको कट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करके इसे कट कर देना है। यहाँ से इस तरह से कट कर देंगे तो यहाँ पर नोट नाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और इस तरह से एप्लीकेशन स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर आपको ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर अलाउ के ऑप्शन पर आप क्लिक कर देना है और फिर आपको यहाँ पर जो एप्लीकेशन है इस तरह से ओपन होकर आ जाएगा। अब गाइस यहाँ पर ध्यान देना कि इस एप्लीकेशन को यूज़ करते टाइम आपको जो ये साउंड बूस्टर का ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर आप देख सकते हो, इसको आपको कभी भी हाई पर नहीं करना है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा अगर आपका फ़ोन से स्पीकर से साउंड नहीं आ रहा है तो इसको 10 to 20% से ज़्यादा मत कीजिएगा। इसको करने के लिए आपको क्या करना होगा, साउंड टेस्ट करना होगा आपके अपने फ़ोन की स्पीकर का। उसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में कोई भी एक सॉन्ग को प्ले कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, इस जो ऑप्शन दिख रहा है इसको आपको इस तरह से फिंगर से टच करके आगे की तरफ इस तरह से स्लाइड करना है। और मैं यहाँ पर सजेस्ट करूँगा कि आप इसे 10 से ऊपर ना करें, 10 to 20 तक कर सकते हो। अगर आपके स्पीकर से साउंड बिल्कुल ही नहीं आ रहा है तो अब आप इसे धीरे धीरे करके ऊपर की साइड ले जा सकते हो। और मैं यहाँ पर कहूँगा कि आप 20% से कभी भी ऊपर मत ले जाना, नहीं तो आपका स्पीकर डैमेज हो सकता है। यहाँ पर आपका फ़ोन का स्पीकर डैमेज हो जाएगा और आपका स्पीकर चेंज करना पड़ सकता है। अगर इतना करने के बाद भी अगर आपके डिस्प्ले से आपके स्पीकर से कोई भी साउंड नहीं आ रहा है तो आप समझिए आपके फ़ोन में जो स्पीकर है वो डैमेज हो चुका है और अभी आपको अपने रिपेयरिंग शॉप पर जाकर अपने फ़ोन की स्पीकर को चेंज कराना पड़ सकता है या फिर रिपेयर कराना पड़ सकता है। तो इन सब सेटिंग को कर लीजिए, उसके बाद आपके फ़ोन से जो प्रॉब्लम है यहाँ पर 100% फिक्स हो जाएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो।